इस वीडियो में एक कुत्ता अपने बीमार मालिक को अस्पताल ले जा रही एम्बुलेंस का पीछा कर रहा था। जब एम्बुलेंस में बैठे एक चिकित्सा अधिकारी ने देखा कि कुत्ता अपने मालिक के पीछे पीछे आ रहा है, तो उन्होंने कुत्ते को एम्बुलेंस के अंदर जाने की अनुमति दे दी, जिससे कि कुत्ता अपने मालिक के पास रह सके। ये एक भावुक कर देने वाला वीडियो है। यह दिखाता है कि कुत्ते कितने वफादार होते हैं और कैसे वे अपने मालिक के प्रति गहरी भावनाएं रखते हैं। ऐसी ही दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।